पापा इतना काम करते थे कि वो थक गए, इसलिए मैं बना रही हूँ। मैं प्यारे पापा के लिए बना रही हूँ क्योंकि वो इतना सा मेहनत करते थे। मैं अपने प्यारे पापा के लिए बना रही हूँ। बेटा आप प्यारे पापा के लिए नहीं बना रहे, आप दही खराब कर रहे हो, दही में प्रोटीन मिला रहे हो। पापा दही में प्रोटीन मिला लेते। नहीं अशु, ये खराब हो रही है बेटा, बस वापस रखो इसको फटाफट। या फिर सारे में मिक्स, ओए राम, सब में मिक्स कर दो, आप पिट्टी होगी। कभी हो ये घर साफ नहीं हुआ, अभी तो पापा पिट्टी करेंगे, पिट्टी नहीं।